दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि स्पेस में साउंड है कि नहीं, आधे लोग बोलेंगे जी हाँ स्पेस में साउंड है, आधे लोग ना बोलेंगे। चलो जानेंगे ये वीडियो में कि स्पेस में साउंड है कि नहीं, और है तो कैसे साउंड है। दोस्तों, नासा के पास ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से वो साउंड डिटेक्ट कर पाते हैं। चले जानते हैं नासा के द्वारा स्पेस में रिकॉर्ड की हुई आवाज़। सबसे पहले है ब्लैक होल। आप चले सुनेंगे मार्स पे जब भूकंप आता है और तेज हवा चलती है वो कैसे साउंड करते हैं। ये थी स्पेस में रिकॉर्ड की हुई कुछ डरावनी आवाज़ें।